हेलो गाइस, हम आज जानने जा रहे हैं जो स्क्रीन रिकॉर्ड होता है उसकी जो साउंड रिसीवर वो कैसे अनेबल करते हैं वो जानने के लिए। जो हम पबजी वगैरह खेलते हैं उसका तो स्क्रीन रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो उसके साउंड जो पबजी का तो साउंड अच्छा लगता है ना, गन साउंड, तो उसको हम स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहे हैं तो उसको साउंड नहीं आता। सो हम कैसे साउंड रिसीवर जो उसको अनेबल कैसे करें, आज हम देखने जा रहे हैं। कैसे करना है देखो, आपको ऊपर से ये करने से यहाँ से दिख जाएगा, सेकंड फ्लोर पे मिल जाएगा स्क्रीन रिकॉर्डर। उसको फर्स्ट टाइम दबाने से उसका फंक्शन जो हो जाएगा। देखो फिर यहाँ से आप देख सकते हैं सेटिंग में देखो, यहाँ पे रिजोल्यूशन, वीडियो क्वालिटी ऑल ओवर यहाँ पर है। आप चाहे तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो इन 4 पोजीशन में देखो, साउंड सोर्स यहाँ से आपको MIC करना है। MIC ये क्या है कि माइक्रोफोन, आपका जो माइक्रोफोन और सारा साउंड, आपको सराउंडिंग साउंड, ऑल साउंड रिसीव, मोबाइल साउंड भी वो रिसीव करेगा। जो हम तो ऐसे आपको करना है साउंड अनेबल, साउंड रिकॉर्डर, स्क्रीन रिकॉर्डर फॉर द साउंड इज रिसीव। ऐसा है, आप पबजी वगैरह खेलते हो तो आपका काम आ सकता है। मैं तो भाई पबजी प्लेयर हूँ। देखो यहाँ पे है पबजी इंस्टॉल में। आप भी पबजी खेल रहे हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना। तो ये था हमारा स्क्रीन रिकॉर्ड में साउंड कैसे अनेबल करते हैं। अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना दोस्तों। बाय।